So we were solving Bessel's equation. I hope I am audible to online participant. Yes, sir. Okay, thanks. So we were studying special type of differential equation, namely Bessel's equation, and you wrote solution of Bessel equation of order 0. Okay, so roots of initial equations were same, 0, 0. Okay, so for r equal to 0, you got one solution, which was denoted by J0x. ठीक है, y1 जो था first solution corresponding to r equal to 0. So this J naught is called Bessel's function of first kind of order 0. The first solution था. Then we apply reduction of order to find second solution from first. Okay, so in that case you assume y2 equal to v of y1, where v is given by integral of 1 by y1 square e power exponential minus p dx, then integral of whole. So you need to compute y1 square. So just square the series, write few terms, constant लिख लो, x square आएगा कम, x4 तक, write 2-3 terms, then reverse using binomial expansion. Okay, so then you got v. So v was, so we continue. So y2 is j0x log x plus x square by 4 plus 5 by 128. These are simple calculations. If I open this bracket, then y2 equal to j0x log x. Okay, so then j0 will be multiplied with all terms. So I'm writing separately. अब इसका j0 का वैल्यू फिट कर दो, 1 माइनस एक्स स्क्वायर बाय 4 प्लस x6 बाय 64 एंड सो ऑन, देन रेस्ट ऑफ द सीरीज एक्स स्क्वायर बाय 4 प्लस 5 बाय 128 एक्स पावर 4 एटसेट्रा. ओके, यू कैन लीव हियर, बट वी वांट टू राइट वन सिंप्लीफाइड फॉर्म दैट इज यूज्ड इन मेनी एप्लीकेशंस. ओके, सो you can multiply first term se kar do, aage j0 will multiply with each term. So So then write, just multiply j0x log x plus x square by 4 minus 3x4 by 128, etc. Just write, we are writing few terms of the second solution. Kaun sa method hai? Which method is this? भूल गए. हाउ वी फाइंड y2? है रिडक्शन ऑफ ऑर्डर. अब जो यहां बैठे उनसे ज्यादा पूछूंगा मैं ना, दे आर इन फ्रंट ऑफ मी. सो यू कैन राइट दिस सॉल्यूशन इन दिस मोर कन्वीनियंट फॉर्म लाइक दिस वन. Although it is not simple, but we can write. So to 128 you can write this, then this is one. अब आगे टर्म देखोगे तो एक टर्म और लिख रहा हूँ, वैसे ऊपर में लिखा नहीं है. सो 2^6 फैक्टोरियल 3 स्क्वायर, देन 1 प्लस 1/2 प्लस 1/3 एटसेट्रा.
So we can write this solution in more compact form. ठीक है, जैसे 3/120 इनको इस फॉर्म में हम आगे लिख सकते हैं. J0 x log x then summation n equal to 1 to infinity, तो एक कॉमन फॉर्मूला बन जाएगा -1 power n + 1/2 2n then factorial n square 1 + 1/2 + 1/3 + 1/n. Okay. So it is easy to memorize this formula rather than memorize each term. So you can write the solution, second solution in this form. Let me check -1n + 1 x/2n here. Divide by 2/2n factorial n square. Then there is a number. First term में 1 है, अगले में 1 + 1/2. ठीक है, nth में क्या आएगा? 1 + 1/2 up to 1/n. ठीक है, तो अब जनरल सॉल्यूशन क्या होगा? दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन ले लो आप, बट बेसल इक्वेशन में एक स्पेशल लीनियर कॉम्बिनेशन है, द स्पेशल लीनियर कॉम्बिनेशन. स्पेशल का मीनिंग है, आप लीनियर कॉम्बिनेशन में आप लिखते हो C1 y1 + C2 y2, यू कैन टेक एनी कॉन्स्टेंट C1 C2. सो वी आर taking two special constants to write down to the special linear combination is defined by, so this is 2 by pi y2x plus gamma minus log 2 j0x, yani ki jo c2 constant hai, that is 2 by pi. और अब जे जीरो तो वाई वन ही है आपका फर्स्ट, तो जो सेकंड कांस्टेंट है वो 2 by pi के साथ ही है ना, एंड मल्टीप्लाई बाय गामा माइनस लॉग टू. एवरीथिंग इज डिफाइंड हियर, सो वी नीड टू डिफाइन दिस गामा. गामा जो ऊपर आपने लिखा है, वेयर गामा इज, जो सीरीज बन रही है ना 1 + 1/2, वेयर गामा इज ए नंबर. बाकी सोल्यूशन हमारा यहाँ तक हो गया, ठीक है, पिछली बार हमने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दिया था, यू कैन स्टॉप हियर. अगर आप आगे नहीं पूछा जाता तो आप यहाँ पे स्टॉप कर दोगे. ठीक है, यू गॉट टू सोल्यूशन y1 and y2. सो दिस इज फर्दर डिस्कशन अबाउट बेसल इक्वेशन, वेयर गामा इज ए नंबर कॉल्ड यूलर्स कॉन्स्टेंट. And is defined by, so gamma is limit n tends to infinity 1 + 1/2 + 1/3 + 1/n - log n. और इसका value if you use some computation, इसका वैल्यू लगभग आता है 0.5772. सो दिस स्पेशल लीनियर कॉम्बिनेशन वेयर गामा इज नंबर डिफाइंड बाय दिस, हो गया यहां तक. एंड दिस लीनियर कॉम्बिनेशन इज कॉल्ड, इट इज कॉल्ड द बेसल फंक्शन, Bessel's function of the second kind of order 0, and usually it is called Weber's form. And denoted by capital Y 0. सॉरी, गामा के लिए या जो स्पेशल लीनियर कॉम्बिनेशन लिखा है उसके लिए? कौन सा? ये सॉल्यूशन, सॉल्यूशन के लिए जो सॉल्यूशन लिखा है हमने, लीनियर कॉम्बिनेशन ना. हाँ हाँ ठीक, गामा तक का नंबर हो गया ना. ठीक है,
तो जिसको मैंने डिनोट किया वाई जीरो, तो यानी कि दैट इज वाई जीरो है क्या, जो भी हमने लिखा सोल्यूशन है वो टू बाई पाई वो लिख देते हैं, दिस इज जे जीरो एक्स वाई वन लॉग एक्स प्लस समीशन एन इक्वल टू वन टू इन्फिनिटी, ये वाई टू लिख रहा हूँ ना, माइनस वन वाई एन प्लस वन एक्स पावर टू एन टू पावर टू एन फैक्टोरियल एन स्केयर मल्टीप्लाई बाई वन प्लस वन बाई टू अप टू वन बाई एन, देन जो सेकेंड वाला कम्बिनेशन है गामा माइनस लॉग टू जे जीरो एक्स, तो यानी कि जो हमारा और यू कैन राइट जो सोल्यूशन है हमारा वो क्या है, सी वन जे जीरो एक्स प्लस सी टू वाई जीरो एक्स। यूजुअली हम जनरल सोल्यूशन क्या लिखेंगे, जो सोल्यूशन लिखेंगे वो इस फॉर्म में लिखेंगे। अब यानी कि वाई जीरो मैंने क्या लिखा है, पहले दोनों का एक लीनियर कम्बिनेशन बना लिया वो भी सोल्यूशन होगा, तो यानी कि सेकंड सोल्यूशन हम फर्स्ट तो हम वाई वन लिख रहे हैं, सेकंड को हम वाई टू नहीं लिख रहे, वाई टू की जगह हम क्या यूज कर रहे हैं, स्पेशल लीनियर कम्बिनेशन जो ऊपर लिखा है हमने। सो दिस इज द सोल्यूशन यूजुअली this solution is used in application of Bessel equation. तो थोड़ा सा आप final form आपने ध्यान रखना है इसको। फिर हमने general form पढ़ लिया था, अच्छा order zero, तो जनरल फॉर्म में तो पी है एक, नेक्स्ट एग्जांपल है बेसल इक्वेशन ऑफ ऑर्डर वन, ये कौन सा था जीरो था, सो बेसल इक्वेशन ऑफ ऑर्डर वन। अब देखो जीरो में भी दिक्कत है, इतना आसानी से नहीं निकल रहा सोल्यूशन, वन होगा तो और भी डिफिकल्टी है, तो हम एक सोल्यूशन निकाल के इसका छोड़ देंगे। सो बेसल इक्वेशन ऑफ ऑर्डर वन इज, क्वेश्चन लिखा रहा हूँ, एक्स स्क्र वाई डबल प्राइम एक्स वाई प्राइम, एक्स स्क्र माइनस पी स्क्र था तो पी इज वन, ठीक है। क्वेश्चन है शो दैट वन सोल्यूशन इज, शो दैट वन सोल्यूशन इज, उसको लिखा जे वन एक्स से, दैट इज एक्स बाई टू समीशन जीरो टू इन्फिनिटी माइनस वन पावर एन एक्स पावर टू एन डिवीजन एन प्लस वन फैक्टोरियल एन फैक्टोरियल टू पावर टू एन, शो दैट वन सोल्यूशन और यहाँ पे एक्स पॉजिटिव है, शो दैट वन सोल्यूशन इज दिस, and this J1 is called Bessel equation of first kind of order 1. Okay, should we continue further? So, our speed is matching. So, okay. If I use slides, then I can go faster. स्लाइड्स यूज कर लें, हैं? अच्छा, स्लाइड से मैथ नहीं पढ़ा जाता। द फंक्शन जे वन इज कॉल्ड, अभी मेरा हाथ नहीं टिक रहा यहाँ पे, एक दो दिन में सेट हो जाएगा। द फंक्शन जे वन इज कॉल्ड बेसल फंक्शन, बेसल फंक्शन ऑफ फर्स्ट काइंड of order 1. So firstly you write standard form, क्या करोगे, x के से डिवाइड कर दोगे, राइट स्टैंडर्ड फॉर्म। तो जीरो क्या है यहाँ पे, भूल गए, काफी दिन हो गए ना। स्टैंडर्ड फॉर्म ये थी पी एक्स वाई प्राइम प्लस क्यू एक्स
y equal to 0. So in our notation, px is 1 by x and qx is x square minus 1 by x square. So x 0 equal to 0 is a regular singular point. Regular singular point. Why? Why is regular singular point? So limit to x into px is finite, and x square qx is also finite. Okay. X square qx, this is also finite. So limits are finite. So you assume generalized power series solution. Okay. So let y equal to n 0 to infinity. A n x power n plus r. So fit in equation. Plus x square minus 1 y. So I'm skipping the terms. We did marine time. Kar loge na isko? I'm writing final. R square minus 1. Lower degree term. Uske baad दो, इसमें दो का डिफरेंस रहेगा, तो दो टर्म लिखना पड़ेगा, जीरो के लिए और वन के लिए. वन के लिए ये बनेगा बाय कंबाइनिंग दी सम्स एंड रेस्ट ऑफ द सम विल स्टार्ट फ्रॉम टू टू इन्फिनिटी एन प्लस आर स्क्वायर माइनस वन. ठीक है, इसके साथ ए एन आएगा. Let us write on new page. इसी लाइन में कंटिन्यू है. प्लस जो बाकी टर्म बचेंगी, सम विल स्टार्ट फ्रॉम टू टू इन्फिनिटी. सो एन प्लस आर स्क्वायर माइनस वन, इसके साथ आएगा ए एन और दो का डिफरेंस ए एन माइनस टू, इसके साथ वन. Then x power n plus r. So initial equation is r square minus 1 equal to 0. So you have two distinct root. Okay. 1 to plus 1 or minus 1. ठीक है. तो थ्योरी क्या कहती है, अब दो अलग अलग मिल गए ना, तो हो सकता है आप दोनों सोल्यूशन मिल जाए आपको. फर्स्ट ऑर्डर जीरो में क्या था, यू गॉट टू सेम जीरो जीरो. यहाँ पे तो दो डिफरेंट हैं, बट डिफरेंस, अब दिक्कत क्या है कि इनका जो डिफरेंस है वो इंटीजर है, दे डिफर बाय इंटीजर. सो वी डोंट हैव जनरल थ्योरी. सो इधर यू गॉट टू सॉल्यूशन और यू गॉट ओनली वन सॉल्यूशन एंड सेकंड सॉल्यूशन यू कैन ऑब्टेन फ्रॉम फर्स्ट. तो बड़े से शुरू करते हैं. ठीक है, तो पहले बड़ा रूट फिट कर लेते हैं फॉर आर इक्वल टू वन, जो बड़ा रूट हो. तो आप चेक कर लेना, जो आर इक्वल टू वन रिकरेंस रिलेशन में फिट करोगे, ये ए वन के साथ वाला है. सो यू ए वन जीरो मिलेगा आपको, बाकी रिकरेंस रिलेशन बनेगा ए एन इक्वल टू माइनस ए एन माइनस टू अपॉन एन प्लस आर स्क्वायर माइनस वन and n is 1, 2, etc. So fit 1 fit karoge to kitna aayega, n plus 1 square minus 1. To do ka difference hai, an is related with an minus 2. a1 is 0, to odd wale kya honge? जीरो. हाँ, तो ए वन इंप्लाइज ऑल ऑड टर्म, ए टू के प्लस वन या टू के माइनस वन, दे ऑल विल बी जीरो. नहीं है,
इवन वाले बोलो क्या है सर, एन टू से नहीं शुरू होना चाहिए फिर? कौन सा एन जो लिखा है, ए एन माइनस टू है, तो फिर वो टू से स्टार्ट होगा. एन इज टू थ्री सम, जो सम शुरू हो रहा है वहां से लिखना है आपने. ए वन तो मिल भी गया हमने, सेपरेट था ए वन. सो ए बा ए टू के इसमें सिमिट्री बनेगी, आप इसको चेक कर लेना. ए टू के माइनस टू डिवाइड बाई ये टू के प्लस वन स्क्वेयर माइनस वन. तो दो दो कम करोगे तो माइनस भी रहेगा. अगली टर्म क्या आएगी, ए टू के अगली टर्म क्या आएगी, चलो बोलो टर्म, बहुत बार लिख ली हमने, बताओ एंडिंग क्या होगी इसकी. हर बार माइनस वन आता जाना, एक बार माइनस वन पावर के जीरो पे पहुंचोगे, नीचे नीचे क्या आता जाएगा. अब चाहे इसको सिंपलीफाई कर लेना, टू के प्लस वन स्क्वेयर माइनस वन, ये फोर के प्लस वन आएगा तो फोर फोर आ जाएगा हर बार, फोर पावर के एम फैक्टोरियल बनेगा साथ में और एम प्लस वन फैक्टोरियल. कैसे बनेगा, फर्स्ट टर्म को सिंपलीफाई कर लो इसको, जस्ट फर्स्ट इसको. सो दिस इज ए टू के माइनस टू, ओपन करो ये क्या बनेगा, ठीक है. अब ये क्या देगा, माइनस वन आता जाएगा, जीरो पे पहुंच जाओगे, फोर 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 पावर के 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 माइनस वन, ये के फैक्टोरियल और के प्लस वन वाला, सॉरी एम लिख दिया मैंने, के के फैक्टोरियल सॉरी के, ठीक है. के प्लस वन वाले टर्म क्या, एक एक कम करके क्या बना देगा, के प्लस वन फैक्टोरियल. तो अब जो उसने क्वेश्चन में पूछा है कि शो दैट, है ना, शो करना है हमने, तो बन रहा है ये सोल्यूशन है. बाकी तो सब कुछ ठीक है, फोर फोर को उसने टू पावर टू एंड कर दिया, बट आपको शायद इसमें ए जीरो हाफ लेना पड़ेगा तब बनेगा. बाई टेकिंग ए जीरो इक्वल टू हाफ वी गेट वन सोल्यूशन, जिसको उसने जे वन लिखा है, एक्स बाई टू. अब के में लिखो चाहे एन में लिखो, एक ही बात है, एन जीरो टू इन्फिनिटी माइनस वन पावर एन एक्स पावर टू एन, इवन वाले टर्म प्रोड्यूस कर देगा ये. फिर एन फैक्टोरियल था, एन प्लस वन फैक्टोरियल था और साथ में टू पावर टू एन, अब यू कैन राइट. सो वन सोल्यूशन यू गॉट इन दिस फॉर्म. अच्छा ये कन्वर्ज करेगा ये सोल्यूशन, वैसे हमने बहुत बार स्किप किया है शुरू में, तो हमने डिस्कस किया था कि कन्वर्जेंस भी चेक करनी पड़ सकती है. बता सकते हो कन्वर्ज करेगा ये, ये बार x बाई टू कैसे आया, ये x पावर r को मैंने सेपरेट लिखा है, x पावर r, r वन था तो इसको बार लिखा है ना, और वहीं से आइडिया मिला कि कॉन्स्टेंट आपका हाफ आएगा वहां पे. सीरीज क्या थी, ए एन एक्स पावर एन प्लस आर, तो मैंने क्या लिखा है उसको, उसको ये लिखा है समीशन x पावर r ए एन एक्स पावर n, ए एन का वैल्यू फिट कर दो यहाँ पे, ठीक है, एक्स पावर आर, साथ में कॉन्स्टेंट भी रहेगा ए जीरो, तो आर आपका वन है, एक्स तो आ गया यहाँ पे, बट उसने कहा एक्स बाई टू, तो ए जीरो को आपको हाफ लेना पड़ेगा. नहीं अच्छा कन्वर्ज करेगा ये, सीरीज है कन्वर्ज करेगी,
चलो इसमें डाल देते हैं जे वन एक्स कन्वर्जेस. व्हाट आई से जे वन एक्स कन्वर्जेस फॉर ऑल एक्स, इसको क्लेम करो. रेशियो टेस्ट लगा दो, भूल गए क्या है? इसको ए एन लिख लो, राइट. तो ए एन लिख लो, किसको लिखना है ए एन? है जो टर्म है माइनस वन पावर एन एक्स पावर टू एन डिवाइड बाई एन फैक्टोरियल एन प्लस वन फैक्टोरियल. अब यहां में ये भी पूछ लेते हैं कई बार हम, शो दैट दिस सीरीज कन्वर्जेस. रेशियो टेस्ट लगा दो इसमें. तो फिर आप क्या निकालोगे? लिमिट एन टेंड्स टू इन्फिनिटी ए एन प्लस वन डिवाइड बाई ए एन. आप लिमिट चेक कर लो, एवरीथिंग विल कैंसिल आउट. व्हाट यू गॉट? बिना एक्स के भी ए एन है, बिना एक्स के लिख लो, एक्स की जरूरत नहीं है इसमें. ये नीचे बचेगा ये फोर एन प्लस टू एन प्लस वन. दिस विल बी जीरो. जब लिमिट जीरो है एल एल, इसको एल लिखा था ना हमने लिमिट को, एल एल जीरो है तो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस क्या था? रेसिप्रोकल था इसका. आर क्या होगा? वन बाई एल. वन बाई जीरो मीन्स इन्फिनिटी. सो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस इज इन्फिनिटी. सो सीरीज कन्वर्जेंस फॉर ऑल एक्स. ओके सो हेंस रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस इज is infinite. So therefore J1x converges for all x, for every x. Test dhyan hai sab logon ko? Yes sir. Lekin sir limit ke andar minus aayega sir. Minus aayega. Minus 1 upon 4 n plus 2 n plus 1. Ye minus yahan? Haan sir. चलो थैंक यू. माइनस वन पे हाँ, एन प्लस वन आएगा तो एक माइनस छोड़ देगा वो. ठीक है वैसे भी जिसमें नीचे वाला पोर्शन हैवी हो ये वाला, तो वो लिमिट जीरो को टेंड्स करनी ही है. जैसे जैसे एन बढ़ेगा टर्म छोटी होती जा रही है ना. अब रफली देखो तो इसमें तो क्लियरली दिख रहा है ना यहाँ पे, जैसे जैसे एन बढ़ेगा टर्म छोटी होती जाएंगी. और अगर एन ऊपर होता फिर आपको चेक करना पड़ता है, इसमें तो क्लियरली दिख रहा है. So this converges for all x. अच्छा second वैसे पूछा नहीं है question में, what will happen if r equal to minus one? Go back to recurrence relation, right? क्योंकि दो different r मिले ना आपको. Tell me what will happen when r equal to minus one? Go back here. नहीं जब एन टू हो जाएगा तो क्या होगा? When r equal to minus one, the recurrence relation is this is an equal to minus an minus 2 divided by n minus 1 square minus 1 and n is 2 3 etc. So 2 se shuru kar rahe ho first term. So if n equal to 2 or n equal to 2 the recurrence relation is not defined. An kya ban jayega? Niche 0 ban jayega na. So ans are not defined. So we cannot calculate a2. अब recurrence है तो a2 नहीं calculate कर सकते, तो आप a3 भी कोई नहीं कर सकते, फिर आप आगे बढ़ नहीं सकते. Okay, so you cannot proceed further. तो इसका meaning ये भी है important remark. So hence we cannot find
a series solution of the forum. इस फॉरम में नहीं मिलेगा आपको x पावर r. असली क्वेश्चन का पार्ट ये भी था, टू सेव द टाइम आई हैव स्किप्ड दिस वन. सेकंड पार्ट यही था कि यू कैन नॉट फाइंड सॉल्यूशन इन दिस फॉर्म. समझ रहे हो ना, एक ही जगह मैंने b लिख दिया, तो सीरीज आप क्या लेते हो, एक्स एन प्लस आर लेते हो, r वाली टर्म को बाहर लिख दिया, उसके अंदर n नहीं है, x पावर माइनस r इज माइनस वन. ठीक है, सो वी कैन नॉट फाइंड सॉल्यूशन इन दिस फॉर्म. तो आज ही हमारा चैप्टर खत्म हो गया, ऑलमोस्ट नहीं पूरा खत्म हो गया. सो सिंस वी हैव 10-15 मिनट्स, सो आई विल टेक वन मोर एग्जांपल. एंड दिस क्वेश्चन वाज आस्क्ड इन प्रीवियस ईयर, प्रीवियस एमएसटी आपके सीनियर्स को. कोई मैं इम्पोर्टेंट नहीं कर रहा, बट क्वेश्चन इज इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है. ये है बेसल इक्वेशन ऑफ ऑर्डर हाफ. वैसे तो इनको सॉल्व करना कोई इतना तो कैलकुलेटिव है, मुश्किल तो नहीं कह सकते, कैलकुलेटिव है. अब जो दूसरा इक्वेशन है बेसल इक्वेशन ऑफ ऑर्डर हाफ, वो क्या बनेगा, पी हाफ हो जाएगा. ठीक है, सो क्वेश्चन है शो दैट द बेसल्स इक्वेशन ऑफ ऑर्डर हाफ. तो पी पैरामीटर था, उसको ऑर्डर बोलते हैं हम, एक्स स्क्वायर वाई डबल प्राइम प्लस एक्स वाई प्राइम प्लस एक्स स्क्वायर माइनस पी स्क्वायर था, तो ये 1/4 आ जाएगा. ओके, सो शो दैट दिस इक्वेशन कैन बी रिड्यूस टू, ट्रांसफॉर्मेशन से ये आसान बन जाएगी, ये डायरेक्ट कैन बी रिड्यूस टू दिस फॉर्म वाई डबल सॉरी वी डबल प्राइम प्लस वी. बहुत ही सिंपल बन गई, कॉन्स्टेंट कोएफिशिएंट वाले. इसके सोल्यूशन पता है आपको, क्या सोल्यूशन होंगे इसके, हाँ by change of dependent variable. ये transformation है, so transformation इस type के जो unusual है, they are usually discovered by someone. So if you substitute this, this will be become very simple equation in v variable. ठीक है, अब आगे कहता है कि फर्दर शो दैट y1 इक्वल टू x पावर माइनस हाफ cos x एंड y2 x पावर माइनस हाफ sin x आर टू solutions ऑफ बेसल equations. So show that these are two solutions. सुन रहे हो तुम बच्चे जो ऑनलाइन है, हाँ जी अब मैं इन पे ध्यान दे रहा हूँ, यहां बैठे हैं. ठीक है, आवाज नहीं आ रही इनको, तुम्हें बता रही है क्या. सो बाय सब्स्टिट्यूटिंग y इक्वल टू x पावर माइनस हाफ v, ट्रांसफॉर्म दिस इक्वेशन एंड सॉल्व. ये पार्ट है क्वेश्चन का, आ रही है इनको आवाज, बोल दो भाई एक जना विवेक. यस सर, आ रही है. अच्छा, भूमिका कह रही थी कुछ, थोड़ी सिंपल. हाँ जी, ओके, आ रही है, चलो एक को आ रही, सबको आ रही मतलब. सो हैप्पी छठ, बाय. क्या कह रही है, चलो ठीक है, जल्दी से डिफरेंशिएट करो.
दो फंक्शन है ना, वी भी एक्स का फंक्शन है, वी इज ए फंक्शन ऑफ एक्स लाइक वाई वाई एक्स, ठीक है, एक्स पावर माइनस थ्री बाई टू वी एज इट इज प्लस एक्स पावर माइनस हाफ वी डैश, देन राइट वाई डबल डैश, मैं सीधा आंसर लिख रहा हूँ, थ्री बाई फोर एक्स पावर माइनस फाइव बाई टू माइनस एक्स माइनस थ्री बाई टू वी डैश प्लस एक्स पावर माइनस हाफ वी डबल डैश. सो सब्स्टिट्यूट इन गिवन इक्वेशन, इक्वेशन में फिट कर दो. डाउट है कोई? डेरिवेटिव करना दो बार, थ्री बाई फोर एक्स पावर माइनस फाइव बाई टू सिक्स के साथ, किसके साथ? हाँ वी आएगा, हाँ वी तो आएगा, वी तो रहेगा, हाँ वी वी डैश देन वी डबल डैश, तीन टर्म लिखी है, ठीक है, वी विल बी देयर. तो इसमें सब्स्टिट्यूट कर दो, ठीक है, सब्स्टिट्यूट करके सिंप्लीफाई कर लेना, यू गॉट दिस वन, जस्ट जस्ट मेरली कैलकुलेशन, एक्स विल कॉमन एंड एवरीथिंग विल कैंसिल आउट, फर्स्ट डेरिवेटिव वी डैश दैट विल बी कैंसिल आउट, सो यू ओनली गॉट सेकंड एंड फर्स्ट, सेकंड डेरिवेटिव एंड वी, ठीक है. तो इसका सोल्यूशन लिखना है हमने, तो अब इसमें कोई क्या लिखोगे सोल्यूशन इसका, पावर सीरीज में क्या अज्यूम करोगे आप? अगर पावर सीरीज से लिखोगे, कोई है इसमें सिंगुलैरिटी? नहीं है ना, कॉन्स्टेंट कोफिशिएंट है, तो आप ये लिखो सीधा, या उससे भी सॉल्व कर सकते हो आप सीधा साइन कॉस, बट क्वेश्चन में चाहे ये भी डालो कि पावर सीरीज से करना है आपने, फर्दर शो दैट वाई वन एंड वाई टू सोल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन यूजिंग पावर सीरीज, इसमें ऐड कर लो, नहीं तो सीधा आप लिख सकते हो ना साइन कॉस सोल्यूशन है इसके, ठीक है, साइन और कॉस है, और पावर सीरीज से भी आएगा साइन कॉस, जो दो सीरीज बनेंगी सेपरेट करोगे तो वो साइन कॉस बन जाएंगे अपने आप, तो इसमें कोई सिंगुलर पॉइंट नहीं है, सो यू गॉट यू राइट सॉल्यूशन ए एन एक्स पावर एन ओनली. तो इसमें फिट कर दो जो गिवन इक्वेशन थी, इसमें दो बार डिफ्रेंशिएट करो, सो समीशन दो बार करोगे तो टू से शुरू करोगे ना, ये ध्यान रखना है, भूलना जाना इसको, अब आर नहीं है तो ये दो लोअर कर देगा, ये ए एन एक्स पावर एन माइनस टू और देन वी ए एन एक्स पावर एन, इनको कंबाइन कर लो, फर्स्ट में चाहे दो ऐड कर दो, जब दो ऐड करोगे तो ये सम जीरो से शुरू हो जाएगा, सो यू गॉट एन प्लस टू एन प्लस वन ए एन प्लस टू प्लस ए एन, दोनों में एक्स पावर एन कॉमन आ जाएगा, ठीक है, फर्स्ट में एन को दो ऐड कर दो तो एक्स पावर एन बन जाएगा दोनों में, तो एक्स, सो यू आर राइटिंग सॉल्यूशन अबाउट एक्स इक्वल टू जीरो, सो व्हाट इज एक्स इक्वल टू जीरो, कौन सा पॉइंट है ये, क्या नाम था इसका, ऑर्डनरी पॉइंट है ये, ऑर्डनरी ऑर्डनरी पॉइंट, सो इफ यू हैव ऑर्डनरी पॉइंट यू गॉट वॉन्ट दैट एनी डिफिकल्टी टू राइट सोल्यूशन, सो रिकरेंस रिलेशन इज सो ए एन प्लस टू इक्वल टू माइनस वन बाई एन प्लस टू एन प्लस वन ए एन एन रनिंग फ्रॉम वन टू एटसेट्रा, ना जीरो भी है ये शुरू से ही है ये, तो रिकरेंस रिलेशन से आपको ए टू मिलेगा माइनस ए जीरो डिवाइड बाई टू वन, सो दिस इज माइनस ए जीरो डिवाइड बाई टू फैक्टोरियल, ए थ्री आपको मिल जाएगा माइनस ए वन डिवाइड बाई टू थ्री, सो माइनस ए वन बाई थ्री फैक्टोरियल, ए फोर आपको मिलेगा ए जीरो डिवाइड बाई फोर फैक्टोरियल, ए फाइव आपको मिलेगा ए वन डिवाइड बाई फाइव फैक्टोरियल एंड सो ऑन, ठीक है, तो एक ऑड
यानी कि एक जो इवन वाली टर्म बन रही है उनके साथ माइनस वन इवन माइनस वन पावर के ए जीरो डिवाइड बाई माइनस आएगा ना नहीं इसमें नहीं आएगा एक एक हर बार माइनस माइनस एक आता जाएगा देन टू के फैक्टोरियल और के आपका है वन टू थ्री एटसेट्रा नहीं लिखना तो कोई नहीं आप सीधा लिख दो उसमें वैल्यू डाल दो ए टू के प्लस वन आएगा माइनस वन पावर के डिवाइड बाई टू के उसमें टू के प्लस वन फैक्टोरियल आ जाएगा ऑड में मल्टीप्लाई बाई ए वन सो के इक्वल टू वन टू थ्री एटसेट्रा सो दोनों से सेम ही हैं तो जो सोल्यूशन मिलेगा आपको v मैं अब सेपरेट लिख रहा हूँ सीरीज एक इवन वाली लिख रहा हूँ सो वन माइनस एक्स स्क्वायर बाई टू फैक्टोरियल प्लस एक्स फोर बाई फोर फैक्टोरियल एंड सो ऑन एंड दूसरी जो सीरीज बनेगा एक्स माइनस एक्स क्यूब बाई थ्री फैक्टोरियल प्लस एक्स फाइव बाई फाइव फैक्टोरियल एंड सो ऑन तो पहला आपका बन गया कॉस एक्स और दूसरा सीरीज क्या बन गया आपका साइन एक्स तो दो सोल्यूशन क्या है अब ये तो v है ना तो y क्या होगा x पावर माइनस हाफ था ना उसमें x पावर माइनस हाफ v फिट किया था आपने सो y1 एंड y2 इक्वल टू x पावर माइनस हाफ साइन x आर टू सॉल्यूशंस टेक a0 a1 इक्वल टू 1 तो v आपका क्या बन रहा है cos और साइन और व्हाट वाज y y ये था ना x पावर माइनस हाफ v ठीक है यही प्रूफ करना था सो यू गॉट टू सॉल्यूशन सो दीज आर टू सॉल्यूशंस and you can write general solution if you want and general solution of Bessel equation is y equal to c1 x power minus half cos x plus c2 x power minus half sin x so sometime by using some transformation you can convert these variable coefficient equation into constant coefficient equation and it is easy to solve the constant coefficient equation v mein ye ban gaya na v double dash plus v equal to zero so formally this ends chapter power series solution any query any query haan ji aap log theek hai aur